Thank you, sir. A very good afternoon to all present here. Honorable Chief Minister of Madhya Pradesh, acknowledging the circumstances, has rightfully given a clarion call for Atmanirbhar Madhya Pradesh under the umbrella of our Prime Minister vision, Atmanirbhar Bharat, a self-reliant India. The role of science and technology is important for the overall prosperity of any developing economy. India, being a developing country, need to make an intensive effort towards the goal of transforming itself into a developed nation. Towards the contribution in science and technology of Madhya Pradesh as a Viksit Pradesh for the Atmanirbhar Desh, an initiative has been taken in the form of Vigyan Yatra, Madhya Pradesh Vigyan Sammelan and Expo MPVS 2021. It's a proud privilege to have Vigyan Yatra, Madhya Pradesh, Vigyan Sammelan and Expo, MPVS 2021, and their representatives in our campus today at JP University of Engineering and Technology, Guna. I extend my heartiest welcome to all the representatives of Vigyan Yatra. Welcome, sir. We also have our Honorable Vice Chancellor, Professor J.S.P. Rai, respected Registrar Sir, Brigadier Arjun Rawat, Professor Vipin Tyagi, HOD Mathematical Sciences, Dean Academics, heads of all the departments and our faculty members among us. So once again, welcome to all the representatives of Vigyan Yatra on the behalf of entire JUET fraternity. The focal theme of this initiative is quite enchanting. That is collaborative ecosystem of traditional and modern sciences for Viksit Pradesh, Atmanirbhar Desh. Now I would hand over the session to Dr. Santosh Kumar Vishwakarma, Associate Professor and Dean of Students Affairs, IIT Indore, to brief about this unique initiative. Please, sir. Namaste. Honorable Vice Chancellor, of this university, and the registrar, all the heads and deans, and the guests, those who have joined this session online and offline, and my dear students. So first of all, I'd like to introduce my team, those who are there with us. The person who drive this initiative, and his name is Prajatan Gangaleji, is the state organizing secretary, Vigyan Bharati, Malwa Prant. और पहले मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस विज्ञान यात्रा और मध्य प्रदेश विज्ञान सम्मेलन की रूपरेखा संकल्पना जो भी हम लोगों ने पिछले कई महीनों में बैठ के बनाया है और आप लोगों के समक्ष रखें, और आज जो विज्ञान यात्रा आप लोगों के प्रांगण में आई हुई है, आपसे निवेदन करूंगा कि आप उसमें जरूर भाग लें और उसको उत्साहित करें कि हमारी जो विज्ञान यात्रा जो 52 जिलों में जानी है, तो हमारी टीम को भी उत्साह वर्धन मिले और आपके इस संस्थान से स्टूडेंट, फैकल्टी मेंबर, साइंटिस्ट, रिसर्चर्स लोग ज्वाइन करें, पार्टिसिपेट करें कि अपने मध्य प्रदेश को हम लोग विकसित प्रदेश कैसे बनाएं। तो इन्हीं सब बातों के साथ पहले तो आपके विश्वविद्यालय को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि इतने शॉर्ट नोटिस में आप लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया। ये अपने आप में शो करता है कि मध्य प्रदेश को विकास की गति देने में विश्वविद्यालय कितना इंटरेस्ट ले रहा है। और बहुत बहुत धन्यवाद हमारे मित्र जितेंद्र कानूगो जी को, रजिस्ट्रार साहब को, कि उन्होंने बहुत ही कम समय में इसको स्वीकारा। आगे निवेदन करना चाहूंगा प्रजातन गंगेले जी, जो हमारे विज्ञान भारती मालवा प्रांत के स्टेट ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी हैं, और इस विज्ञान यात्रा और मध्य प्रदेश विज्ञान सम्मेलन को एक दिशा और दशा देने में उनका बहुत ही योगदान रहेगा। प्रजातन जी भाई साहब, चाचन जी भाई साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही, शायद आप म्यूट हैं। जब तक वो आते हैं तब तक हम आप लोगों से संवाद स्थापित करते हैं, और इसके लिए मैं आपको अपना वेब प्रेजेंस ले चलता हूं, 5 मिनट लूंगा आपका।
और जितेंद्र जी वे प्रेजेंस दिख रहा है मेरा? हाँ विजिबल है। धन्यवाद। तो आप इसमें देखें तो हमारे पास जो विज्ञान भारती है वो मेजर ऑर्गेनाइजर्स है और इसमें मध्य प्रदेश प्रौद्योगिकी विज्ञान परिषद है और मध्य प्रदेश के तमाम मंत्रालय हैं और इस पूरी कल्पना में जो आज़ादी की हमारी 75वीं वर्षगांठ हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, 4-5 महीने से इसमें तमाम कई बैठकें हुई विज्ञान भारती IIT इंदौर की टीम और MP काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी और मध्य प्रदेश शासन की, तो उसमें कहीं कहीं निकल के आया कि हमारा प्रदेश विकसित कैसे हो उस पर एक विचार करने की आवश्यकता है, स्पेशली इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो उसमें ये विचार हुआ कि हमारा मध्य प्रदेश में तमाम चुनौतियां हैं, हमारा मध्य प्रदेश में तमाम ऐसी ट्रेडिशनल नॉलेज है जो एक अथाह भंडार है और उसको निकाल के लाने की जरूरत है। जैसे आप देखें धार का लौह स्तंभ, तो धार का लौह स्तंभ हजारों साल से रस्टलेस पड़ा, मतलब ऐसी कौन सी साइंस एंड टेक्नोलॉजी थी जो हमारे धार के लोगों ने उसको बनाया और आज भी साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए एक चैलेंज है। और अभी रिसेंटली मुझे जानकारी मिली है, कुछ फ्रांस के सर्न के कुछ साइंटिस्ट इंदौर विजिट किए थे, उन्होंने इच्छा जाहिर करी कि भाई धार में जो लौह स्तंभ बनाया गया है ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी, तो क्या वो टेक्नोलॉजी आप लोग दे सकते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली वो सदियों पुराना जो हमारा धार का लौह स्तंभ है, ना तो उसके पीछे किसी को जानकारी है कि साइंस क्या थी। तो ट्रेडिशनली देखा जाए तो हमारा साइंस मध्य प्रदेश का बहुत ही रिच है। उसके अलावा आप देखें झाबुआ में खेती करने की जो पद्धति है बहुत ही ट्रेडिशनली है, बिना मोटर या किसी भी टेक्नोलॉजी के वो 10-20 फीट पानी चढ़ा देते हैं और अपना इरीगेशन करते हैं। ऐसे आप देखिए ट्रेडिशनली बहुत सारे औषधीय पौधे हैं जो अपने मध्य प्रदेश में विरासत के रूप में हैं, उन चीजों को मॉडर्न साइंस से फ्यूजन करना है और हमारी जो विरासत है, हमारी जो अपॉर्चुनिटीज हैं, उनको निकाल के लेके आना। तो इस पूरे जो मध्य प्रदेश विज्ञान सम्मेलन और प्रदर्शनी का जो उद्देश्य है, हमें हमारी जो ट्रेडिशनल नॉलेज और मॉडर्न साइंसेज का नॉलेज है उसमें हमें फ्यूजन करना और कहीं ना कहीं एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे लाना है कि हम सब इसके लाभान्वित हो सके। तो जैसा कि आप हमारा अभी प्रेजेंस देख रहे होंगे कि इसमें जो इवेंट्स होंगे, सेशंस अपने 16 सेशन है, साइंस पॉलिसी एंड एडमिनिस्ट्रेशन, इंडियन नॉलेज सिस्टम्स, एग्रीट एग्रीकल्चर, सस्टेनेबल हैबिटेट एनर्जी, एस्ट्रोनॉमी, मध्य प्रदेश एस्ट्रोनॉमी में काफ़ी रिच है, काल गणना जब सदियों से होता रहा है तो महाकालेश्वर मंदिर से होता रहा है, अब समय के बाद वो थोड़ा सा कुछ डिस्टेंस हट गया है। तो ऐसे ही हमारे पास एक विरासत है जो हमें समझना पड़ेगा कि हमारा मध्य प्रदेश कितना रिच है। साइंस एजुकेशन मीट एक सेशन होगा, इंडस्ट्री एकेडमी एंड कैरियर अपॉर्चुनिटी एक सेशन इसमें प्रस्तावित है, इनोवेशन स्टार्टअप्स एक बहुत बड़ा आने वाला है इसमें क्षेत्र, जो हमारे मध्य प्रदेश का कोई भी स्टार्टअप्स अगर है तो उसको कैसे संरक्षित किया जाए, कैसे उसको एक इकोसिस्टम प्रोवाइड किया, उसको कॉपीराइट ट्रेडमार्क IPR में मंथन होगा। और ऐसा प्रयास हम लोग का है कि इस पूरे प्रोग्राम को, इस पूरे कॉन्फ्रेंस को एक आउटकम बेस्ड कॉन्फ्रेंस बनाया जाए जिसमें हम लोग पूरा प्रयास करेंगे कि जितने भी पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स हैं वो इसमें भागी लें, जो एक पढ़ा लिखा वर्ग नहीं है, जो साइंटिफिकली दे आर वेरी रिच, उनको हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे कैसे रिकॉग्नाइज कराएं, ये भी एक उद्देश्य है इसमें। क्योंकि कुछ स्टार्टअप्स है, इनका कुछ इनोवेशन है तो उसको बकायदे फंडिंग सपोर्ट मैकेनिज्म प्रोवाइड किया जाए, वेंचर कैपिटलिस्ट आए उनकी IPR या GIS मार्किंग हो, ट्रेडमार्क हो, उसको उस कॉन्फ्रेंस से पहले प्री कॉन्फ्रेंस में हम लोग उसको बकायदे रिकॉग्नाइज करें। और साथ में हम लोग जितने भी इंस्टीट्यूट विजिट कर रहे हैं वहाँ पे हम लोग अपील कर रहे हैं कि प्लीज अडॉप्ट द इनोवेटर्स। तो ऐसे तमाम इनोवेटर्स हैं जो बट साइंस के प्रति आज भी दीवानगी है, तो हम लोग तमाम इंस्टीट्यूशन से अपील कर रहे हैं कि ऐसे इनोवेटर्स को आप लोग अडॉप्ट करें मिनिमम एक, और उसको एक कुछ जॉब भी दें अपने संस्थान में और साथ में एक ऐसे वातावरण का निर्माण करें अपने संस्थान में जहाँ हमारे स्टूडेंट्स, फैकल्टी, स्टाफ उन इनोवेशन को लेकर के आगे बढ़े और साथ में इस विज्ञान की जो पद्धति है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, उसको लाभ मिले। तो ऐसे संस्थान में भी आउटरीच प्रोग्राम होने का अपॉर्चुनिटी निकल के आए। MP विज्ञान पर्यटन, हमारा मध्य प्रदेश वैज्ञानिक दृष्टिकोण से पर्यटन बहुत स्ट्रांग है। खजुराहो का आप देखें मंदिर,
आप सांची का, तो ऐसी कौन सी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है और इसमें रोजगार की संभावनाएं तलाशने का हम लोग का पूरा का पूरा प्रयास रहे। ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न हेल्थ केयर, आप देखें पिछले एक साल में कोरोना काल में हमारा जो मॉडर्न साइंस है कहीं ना कहीं उतना अमिट छाप नहीं डाल पाया जितना कि ट्रेडिशनल हेल्थ केयर सिस्टम। तो हमें अपनी विरासत को समझना होगा कि हमारा मध्य प्रदेश कितना ट्रेडिशनली रिच है हेल्थ केयर में। तो वो जो जड़ी बूटियां या यो औषधि युक्त प्लांट है उसका मार्केटिंग, प्लांटेशन, ड्राइव, एवरीथिंग उसमें दिलाने का प्रयास रहेगा हम लोग का। न्यू एज टेक्नोलॉजी ऐसे ARVR, यू नो, ऐसे तमाम क्षेत्र हैं जहां पे ये बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले कर रहे हैं। IoT, एक इसमें सेशन हम लोग निर्धारित किए हैं कि ओएमपी ग्लोबल साइंटिस्ट एंड टेक्नोक्रेट में मध्य प्रदेश ओरिजिन से निकलते हुए विद्यार्थी एलुमनाई हमारे कहीं भी हैं, मध्य प्रदेश के बाहर हैं या मध्य प्रदेश के इंडिया में हैं, तो उनको हमें एक सेशन करना है बुला करके, उनको निमंत्रण भेजना है आपके माध्यम से। चूंकि JP यूनिवर्सिटी काफी रिच है, हिस्टोरिकली दे आर वेरी रिच, तो आपसे भी रिक्वेस्ट रहेगा आपके जितने भी एलुमनीज हैं उनको भी इन्विटेशन जाए, किसी सेशन में वो प्रतिभाग ले सकते हैं, तो हमें मेंटरशिप दें हमारे स्टूडेंट को, राइट। तो हमारा मध्य प्रदेश एक विकसित राज्य की तरफ बढ़ेगा। जेंडर इशू ऐसा एक महत्वपूर्ण इशू है जो जिस पर ध्यान देने की बहुत जरूरत है, स्पेशली SNT साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कैसा है कि महिलाओं का योगदान कैसे बढ़े, इस पर एक विचार मंथन की जरूरत है। ट्रेडिशनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन हायर एजुकेशन इशू, इस पर भी सेक्शन है। म्यूजिक एंड साइंस, हमारा जो मध्य प्रदेश है म्यूजिक और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में काफी रिच है, तो हमारे मध्य प्रदेश की जो साइंटिफिक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स उसकी विरासत को समझना है और उसमें रोजगार की संभावनाओं तलाशने की जरूरत है। दैट कैन बी इन द फॉर्म ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डेवलपमेंट एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, राइट। तो ऐसे आप देखेंगे 16 सेशंस हैं जिसपे पैरेलल सेशन चलते रहेंगे, इसमें पेपर इन्वाइटेड हैं और वगैरह तमाम चीजें आप देखेंगे। दूसरा एक सेशन निकल गया, अभी हम लोग रिसेंट विजिट जो भोपाल में हुई तो ऐसा निकल गया कि इसमें एनर्जी पर एक कॉन्क्लेव होगा, पूरा दिन इंडस्ट्रीज के जो पार्टनर्स हैं जो एनर्जी में, स्पेशली मध्य प्रदेश हमारा रिन्यूएबल एनर्जी में काफी हाइड्रोजन सेल रिन्यूएबल एनर्जी, इस पर एक विचार मंथन करना है क्योंकि नेक्स्ट जनरेशन ऑफ द रिवेन्यू जो है एनर्जी है। तो इस पर एक वन डे का डेडिकेटेड सेशन रहेगा जो कि 11 May होगा, इसको मध्य प्रदेश की जो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी है वो होस्ट करेंगे। MSME मीट, जितने भी हमारे मध्य प्रदेश में MSME इंडस्ट्रीज हैं उनका एक दिन का सेकेंड डे, जिसमें नितिन गडकरी जी पधारेंगे, उनका सेकेंड डे पूरा का पूरा फोकस रहेगा MSME इंडस्ट्रीज की चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज। और तीसरा सेशन उस दिन कॉन्क्लेव के रूप में आएगा न्यू एज टेक्नोलॉजी, जितने हमारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, ARVR, यू नो, काफी एडवांस टेक्नोलॉजी, उस पर विचार मंथन होगा कि कैसे इसमें हम लोग एक कॉन्क्लेव करें। एक्सपो, इसमें एक प्रदर्शनी भी महत्वपूर्ण चीज है जिसमें हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस MP के सारे डिस्ट्रिक्ट्स का एक शोकेस हो, जितने भी 52 जिले हैं उनका एक प्रोडक्ट हो निकल के आए वहां पे, ग्रासरूट टेबल इनोवेटर्स हैं वो अपनी प्रदर्शनी लगाएं, प्रोडक्ट आइडियाज फ्रॉम द स्टार्टअप्स, टेक्नोलॉजी फ्रॉम द एकेडमिया, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन जितने हमारे हैं मध्य प्रदेश में, चाहे वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हो, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हो, कॉलेजेस हैं, इवन स्कूल्स, उनको भी हम लोग निमंत्रण दे रहे हैं कि आप भी अपने जो भी आपके हाईलाइट्स हैं उनको आप शो करें स्टॉल के माध्यम से 3 meter by 3 meter। MSME एंड हैवी इंडस्ट्रीज भी इन्वाइटेड हैं इसमें। साइंस थ्रू एक्सपेरिमेंट्स, ऐसे बहुत सारे टीचर्स हैं जो अच्छे एक्सपेरिमेंट डेमोस्ट्रेट करते हैं, उनके लिए भी हम लोग एक फिक्स नंबर आप स्टॉल संरक्षित कर रहे हैं, 10 या 20 स्टॉल उनके रहेंगे जो एक्सपेरिमेंट्स को डेमोस्ट्रेट करते हैं। जो कॉलेजेस या जो संस्थान करियर अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं उनको भी यहाँ पे समुचित दर दिया जाएगा, स्टॉल्स दिया जाएगा। वोकल फॉर लोकल, जो भी हमारे मध्य प्रदेश में कोई ऐसी चीज को डेवलप करा है जिनको बताने की जरूरत है तो ऐसे भी स्टॉल इसमें लगाएंगे। काफी स्टॉल जो जिनको रेवेन्यू नहीं है, जिनके पास पैसा नहीं है, उनको हमारा मध्य प्रदेश टूरिज्म डिपार्टमेंट, मध्य प्रदेश साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट उसको आर्थिक सहायता देगा और फ्री ऑफ कॉस्ट स्टॉल के लिए हम लोग निमंत्रण देंगे। बट उसके लिए एक प्रॉपर रिव्यू कमेटी होगी जो रिव्यू करेगी आइडियाज को, कॉन्सेप्ट को, एंड देन वी विल बी हैप्पी टू होस्ट देम इन लोकल फॉर वोकल आर इवन ग्रासरूट इनोवेशन एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, इंटरनेशनल एरिया, इवन इंटरनेशनल एरिना में भी हम लोग सारी एम्बेसी से टच में है और आने वाले दिनों में कुछ इसमें हमारे इंटरनेशनल जो कंट्रीज हैं इंडिया में जिनका प्रेजेंस है स्पेशली मध्य प्रदेश में, जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशन कुछ बताना चाहते हैं, स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए बात करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल UK के लगातार लोग विजिट करते हैं अपने यहाँ, जर्मनी के विजिट करते हैं, ऐसे तमाम कंट्रीज के लोग आते रहते हैं, तो उनको भी हम लोग लगातार टच में है और उनसे हम लोग हमारे स्टूडेंट्स के लिए
करियर अपॉर्चुनिटी, हमारे स्टूडेंट के लिए स्टार्टअप अपॉर्चुनिटी, कौन कौन से स्कीम है, इसका उस स्टॉल पे रहेगा। एंड इनफैक्ट फॉरन एजुकेशन सिस्टम पे भी उसका इंट्रोडक्शन रहेगा उन एम्बेसीज के। प्री कॉन्फ्रेंस एक नया सेशन इसमें निकाल के लेके आए हम लोग। अभी आप देखें अपने पास लगभग लगभग पौने दो महीने बचे हैं इवेंट में। पौने दो महीने के दौरान हम लोग ऐसे तमाम विश्वविद्यालय और तमाम कॉलेज में अपील कर रहे हैं कि आप लोग प्री कॉन्फ्रेंस ये जो 316 सेशन है कोई ना कोई अपने यहाँ होस्ट करिए, जिससे इस प्रोग्राम को गति मिलेगा और तमाम लोग उसमें पार्टिसिपेंट्स के तौर पर जुड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल आईपीआर, तो आईपीआर सेशन अगर जेपी विश्वविद्यालय करना चाहता है तो हमारी जो लोकल टीम है उनके साथ एक कोऑर्डिनेशन करके हम लोग ऑनलाइन के माध्यम से एक सेशन हम लोग जरूर चाहेंगे कि जेपी विश्वविद्यालय उसको होस्ट करे। उसके लिए जो पुरानी चीजें जो भी है वी विल आल्सो कोऑर्डिनेट, हम लोग भी यहाँ से पूरा मदद करेंगे। और आप कोई भी स्पीकर बुलाना चाहते हैं या स्पीकर लगता है हमारे हेल्प से चाहिए तो हम लोग विज्ञान भारती और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट इवन IITs पूरा हम लोग उसमें कोऑर्डिनेट करेंगे। तो 4 घंटे से लगा 3 घंटा 2 घंटे का ऐसा एक प्री कॉन्फ्रेंस सेशन करना है। प्री कॉन्फ्रेंस करने का उद्देश्य यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको जुड़ सके और इस कॉन्फ्रेंस को आउटकम बेस्ड कॉन्फ्रेंस कराने में मदद कर सके। फॉर एग्जाम्पल आपने आईपीआर पे करा, हमने 10 ऐसे स्टार्टअप्स को पेटेंट फाइल करने में उनकी आइडियाज को करने में मदद करी, तो वो हमारा धीरे धीरे एक एडिशन होता जाएगा। तो प्री कॉन्फ्रेंस सब में नहीं हो सकता है, बट कोशिश कर रहे हैं हम लोग कि सारे लगभग 16 सेशंस में हो सके मध्य प्रदेश के अलग अलग जगहों पे। ये भी है, इट्स नॉट ओनली इंदौर बट मध्य प्रदेश के ऑलमोस्ट काफी डाइवर्सिफाइड प्लेसेस और संस्थानों में प्री कॉन्फ्रेंस हो। विज्ञान यात्रा अभी निकली है, टेक्नोलॉजी फॉर सबसेक्शन आप जाएंगे तो यहाँ पे आप ऑनलाइन माध्यम से अपना टेक्नोलॉजी 1 पेज एब्स्ट्रैक्ट मांगा हम लोगों ने, कुछ भी नहीं, राइट। ये डेडलाइन अभी बढ़ाने वाले हम लोग हैं, आप 1 पेज का डॉक्यूमेंट दे दें, सबमिट कर दें, कमेटी रिव्यू करेगी एंड वी विल लव टू होस्ट ऑल ऑफ देम। उसके अलावा टेक्नोलॉजी सबमिशन का भी 2 प्रावधान किया गया है, 1 पेज का कोई राइटअप भेज दे या 5 मिनट का वीडियो भेज दे, और उसमें यहाँ एक लिंक अभी जनरेट आज हो जाएगी, वो कोई कर सकता है। उसके अलावा जो एक ऐसा तबका है जो नहीं पढ़ना लिखना जानता है और सिर्फ वीडियो बना के भेज सकता है तो दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे वो भेज दे। एंड हमारी जो साइंस कम्युनिकेशन की टीम है, साइंस कम्युनिकेशन के जो भी विद्यार्थी और स्टूडेंट अलग अलग विश्वविद्यालय में लगे हुए हैं वो उसको बकायदे ट्रांसलेट कर रहे हैं। कुछ लोग डायरेक्टली हम लोग से पहले से टच में है ईमेल के माध्यम से और उसको लगातार हम लोग पुश कर रहे हैं कि हमारा जो एक बड़ा तबका है जो साइंस के प्रति पूरा जीवन अपना लगा दिया है और उसको रिकॉग्निशन कहीं नहीं मिला है तो वो रिकॉग्नाइज किया जाए इस प्लेटफॉर्म के मदद से, उसको बकायदे मेंटरशिप मिले, एडॉप्ट इनोवेशन मिले, ऐसी तमाम उसको आर्थिक सहायता मिले, ऐसा इसमें हम लोग प्रयोग कर रहे हैं। स्पॉन्सरशिप की भी अलग अलग कैटेगरीज हैं, आप उम्मीद करता हूं देख लिए होंगे, और जेपी विश्वविद्यालय भी किसी कैटेगरी में आके अपने आप को अगर प्रेजेंट करना चाहता है तो वी विल ऑलवेज लव टू होस्ट देम। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी कंप्लीट हो चुकी है, आप ग्रुप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, उस पर डिस्काउंट भी है। और अदर्स सिर्फ 2 कैटेगरी रखी है, बड़ी सिंपल, स्टूडेंट्स एंड फैकल्टी। फैकल्टी में जो अदर्स है, फैकल्टी साइंटिस्ट इंडस्ट्री पोस्ट डॉक कुछ भी हो सकता है, अमाउंट सिर्फ 3,000 रखी गई है 3 दिनों के लिए, क्योंकि ये सम्मेलन है, इसमें कोई अर्न करने का किसी का उद्देश्य नहीं है। इसमें हम लोग चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेंट मध्य प्रदेश के लोग जुड़ सके, अपने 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 जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, अपने जो एब्स्ट्रैक्ट है, टेक्नोलॉजी है, उनको सबके सामने प्रस्तुत करें और उस अपॉर्चुनिटी को निकाल के हम अपना करियर बनाएं सारे हमारे विद्यार्थी मध्य प्रदेश के, तो तभी हमारा प्रदेश विकसित होगा। इसीलिए मिनिमम चार्ज रखा गया है, स्टूडेंट के लिए 3 दिन का सिर्फ 1,000 रुपए है, अकोमोडेशन के एक जरूर चार्जेस हैं जो कि 3 दिन का सिर्फ हम लोग 750 रुपए लेंगे, और कोई फैकल्टी अगर आना चाहता है सिर्फ 2,000 है। तो ऐसे करके आप देखेंगे कि ये कमेटीज हैं, इसमें चीफ पैटर्न पे अपने शिवराज जी हैं, निशंक जी हैं और साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी अभी जुड़ेंगे। तो अपनी छोटी सी एक कमेटी जिसके माध्यम से इसकी एक हिंदी वेब पेज भी आ चुका है, आप हिंदी वेब पेज से भी तमाम इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इसका फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन रेगुलरली अपडेट हो रहा है। और आज रिक्वेस्ट करूंगा कि जितेंद्र जी कि अगर वाइस चांसलर सर अपना 2 मिनट का बाइट देंगे तो अच्छा लगेगा, क्योंकि इस पूरे यात्रा के दौरान आप देखेंगे कि ऑलमोस्ट जितने वाइस चांसलर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, डीन्स हैं, जिस भी विश्वविद्यालय कॉलेज में प्रिंसिपल्स हैं, उनके हम लोग बाइट 1 मिनट 2 मिनट का ले रहे हैं संदेश, और उसको लगातार हम लोग यहाँ पोस्ट कर रहे हैं। और उस संदेश में हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं वाइस चांसलर से कि इस यात्रा को बाकायदे एक पुश मिले, बल मिले, सो कि हम लोग अपने मध्य प्रदेश को विकसित प्रदेश बनाने में योगदान दे सकें। इन्हीं सब बातों के साथ मैं अपनी वाणी को समाप्त करूंगा, और प्रजातंत्र जी भाई साहब अगर जुड़े हों
मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा कि इस यात्रा और इस मध्य प्रदेश विज्ञान सम्मेलन को जो गति देने की हमारी जो कोशिश है उसको आप और इसमें धार लगाएं। तो प्रजाचंद जी भाई साहब अगर हो तो मुझे लगता है कि अभी वो जुड़ नहीं पाए हैं। तो इन्हीं सब बातों के साथ जितेंद्र जी सेशन मेरी तरफ से तो ओपन है, और किसी भी प्रोफेसर को और किसी भी स्टूडेंट्स को कुछ क्वेरीज हो तो जरूर हम लोग अभी लेना चाहेंगे, और साथ में निवेदन करना चाहेंगे कि अपने जो जीएसपी राय सर, वाइस चांसलर और डायरेक्टर्स जो भी हैं, थोड़ा हम लोगों को भी मार्गदर्शन करें तो अच्छा लगेगा। जितेंद्र जी Yeah, session is open for queries. If any one of you want to ask the question regarding the Sammelan, then you can ask it. हाँ संतोष सर जी नमस्ते नमस्कार। मैं डॉक्टर धनंजय मिश्रा बोल रहा हूँ। जी। सर ये जीएसटी रजिस्ट्रेशन के लिए, न्यू स्टार्टअप का जीएसटी रजिस्ट्रेशन के लिए जी लैंड एग्रीमेंट की आवश्यकता होती है। तो जी नए स्टार्टअप जो भी हैं उनके लिए एक बड़ा एक इशू है ये। तो इसमें कुछ गवर्नमेंट फंडिंग या गवर्नमेंट हेल्प है क्या फिलहाल? हाँ, आपका प्रश्न बहुत ही रिलेवेंट है, और मध्य प्रदेश में ऐसे तमाम स्टेक होल्डर हैं जो तमाम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, और आपके माध्यम से मैं बताना चाहूंगा कि इस मध्य प्रदेश शासन को हम लोग एक कुछ गाइडलाइंस भी प्रपोज करने वाले हैं। हम सब मींस आपका इंस्टीट्यूट, हम सब मिलकर के एक मध्य प्रदेश शासन को भी एक रिलेवेंट गाइडलाइंस प्रपोज करना चाहेंगे कॉन्फ्रेंस के तुरंत खत्म होने के बाद। कि आप जैसे कहा आपने कि ये एक चुनौतियां, एक प्रॉब्लम्स आती किसी भी स्टार्टअप्स के लिए, तो मध्य प्रदेश शासन की क्या पॉलिसी होना चाहिए। इसीलिए आप ध्यान से देखेंगे साइंस पॉलिसी एंड एडमिनिस्ट्रेशन भी एक रिलेवेंट सेशन रखा गया है। अभी तक जितने भी सम्मेलन चाहे नेशनल लेवल के हों, ऐसी चर्चा बहुत कम ओपनली लोग करते हैं, लेकिन हम लोग करेज करके ऐसा सोच रहे हैं कि चर्चा करें, और चर्चा होनी चाहिए। क्योंकि मध्य प्रदेश में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, हर्डल है, चाहे स्टार्टअप के क्षेत्र में हो, चाहे इवन आप देखें एमपी काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में फंडिंग की बात हो, तो ऐसी क्या प्रावधान होना चाहिए कि हर स्टेक होल्डर उसमें अपने को इजी महसूस करे। तो जो आपने प्रश्न उठाया उस पर भी चर्चा होगा, मंथन होगा, और कोशिश किया जाएगा हम सब लोग मिलकर के कि मध्य प्रदेश सरकार को, शासन को एक ऐसे इजी बेस्ड मैकेनिज्म, क्योंकि इसमें सारे प्रिंसिपल सेक्रेटरीज भी आमंत्रित हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज का भी आगमन होगा और उनके साथ बैठक होगा और इन विषयों पर चर्चा होगी। जी सर एग्जिस्टिंग गाइडलाइन जो मैंने पढ़ा ये पुरानी ही है, जो एमपीटीटी और सीएसटी की थी। जी सिंपली उसको चेंज करके जीएसटी बना दिया। हालांकि जीएसटी को फिलहाल सेंट्रल गवर्नमेंट ने फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्ट्रेशन किया है, जी लेकिन उस जी रजिस्ट्रेशन को अगर कोई नया फाइल करने जाता तो एक बड़ी डिफिकल्टी है। फिर उसका हाँ जो कन्फर्मेशन होता है लोकल अथॉरिटी से, वो क्लियरेंस नहीं हो पा रहा है। जी और आप दूसरा चीज, ये एक मेजर इशू है सर जो मैं अभी फिलहाल सर्वे किया। और दूसरा एक जो स्टेट गवर्नमेंट के स्पेसिफाइड इंडस्ट्रियल एरियाज हैं उसमें अगर लैंड एक्वायर करना है तो उसके लिए क्या प्रावधान है फिलहाल, इसके जी बारे में कुछ जानकारी दे पाएंगे? हाँ नहीं, अभी तो क्योंकि मेरा वो फील्ड नहीं है तो शायद मैं असमर्थ महसूस करूंगा इसमें, लेकिन इन सारे विषयों पे चर्चा और मंथन होनी है कि हमारा मध्य प्रदेश का स्टूडेंट फैकल्टी, इवन स्टार्टअप्स, इवन इंडस्ट्री पीपल, आप देखिए इसमें एक एमएसएमई मीट का इसीलिए प्रावधान किया गया, क्योंकि तो कहीं ना कहीं हमारे जो मंत्री महोदय सकलेजा जी हैं उनसे 3-4 राउंड की मीटिंग हुई हम लोगों की, भोपाल में हुई, इंदौर में हुई, आईआईटी इंदौर कैंपस में हुई। हम सब ने यही प्रस्ताव किया कि देखिए कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश शासन में जो रूल्स बने हैं ना वो उतने रिलेवेंट नहीं है, अपने को रूल में इंप्लीमेंट और सिस्टम को इजी बनाना होगा। जब तक इजी नहीं बनाएंगे, एज कम्पेयर टू कर्नाटका देखें आप, एज कम्पेयर टू अदर स्टेट्स, लाइक छोटे छोटे स्टेट्स निकल के ऐसे आ, इवन झारखंड गवर्नमेंट जिनकी आईटी पॉलिसीज और तमाम पॉलिसी बहुत अच्छी, तो अपने पास पूरा आईटी पार्क खाली है, ग्वालियर आईटी पार्क खाली रहता है, राइट, भोपाल आईटी पार्क में बहुत कोई लोग नहीं, जबलपुर आईटी पार्क खाली, ऐसा क्यों है? कहीं न कहीं पॉलिसी उतना रिलेवेंट नहीं है, या तो मध्य प्रदेश शासन उतना एफर्ट नहीं डाल रही है। अब इन सब विषयों पर चर्चा होनी है। जी तो आपने जैसा महसूस किया ऐसे बहुत लोग हैं जो महसूस करते हैं, और शायद इसीलिए इस संकल्पना को प्रस्तुत किया जा रहा है कि हम सब मिल बैठ के इन सब विषयों पर चर्चा करेंगे और ओपनली चर्चा करेंगे और उसका एक डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे मध्य प्रदेश शासन को आने वाले समय।
जितेंद्र जी और एक दो क्वेश्चंस ले लिया जाए, चार पांच जो भी। नहीं, एक क्वेश्चन तो मैं ही पूछना चाह रहा था कि जैसे COVID-19 के चलते जो सम्मेलन है जो मई में होने वाला है, ये 100% फिजिकल मोड में होगा या इट इज मिक्सिंग ऑफ बोथ फिजिकल मोड एंड ऑनलाइन? इस पे जो शुरुआती तौर पे 5 महीने पहले अक्टूबर महीने से मंथन हो रहा है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में कई बार कई बैठकें हुई हमारी, और उन बैठकों में ये निकल गया है कि मिक्स मोड में करेंगे अक्टूबर नवंबर में। मतलब फिजिकल प्रेजेंस रहेगा, हमारे जो कोर कमेटी रहेगी यहाँ की, जो है IIT है, जो भी लोग आ सकेंगे उस समय। सिचुएशन अभी तो वॉच करना बहुत मुश्किल लग रहा है, स्पेशली पिछले 10 दिनों में ड्रास्टिक चेंज हो रहा है, तो हाइब्रिड मोड में हम लोग सोच रहे थे, लेकिन आज ही बैठक हुई है जिसमें डिसाइड हुआ है कि अभी अपन 10-15 दिन में फिर एक बैठक कमिश्नर के साथ हम करने जा रहे हैं, और वो हम लोगों को डायरेक्शन देंगे कि अपने को फिजिकल करना है कि ऑनलाइन करना है, तो इस चीज़ का आंसर थोड़ा रुक के अपन करेंगे तो अच्छा। एनी मोर क्वेश्चंस? बट शुरुआती दौर में प्रयास ये था कि सम्मेलन है, सम्मेलन में क्या होता है, जितना मिलेंगे फिजिकल इंटरेक्शन जो होता है हम सबका, वो ज्यादा प्रभावी होता है, क्योंकि ऑनलाइन मोड का जो इंटरेक्शन सिस्टम है, क्योंकि इसमें तमाम मंत्रीगण पधारेंगे, तमाम सेंट्रल मिनिस्टर के लोग आ रहे हैं, अपने शुरुआती दौर पे मुख्यमंत्री जी और अपने निशंक जी और हर्षवर्धन जी का होगा, और समापन अपने जो राज्यपाल महोदय हैं वो वीके सारस्वत जी का, और काकोडकर सर का शुरुआती लेक्चर रहेगा, तो प्लेनरी टॉक्स रहेंगे, सारे अलग पैरेलल सेशन चलते रहेंगे, काफी लोगों का कंफर्मेशन आ रहा है, संदेश आ रहे हैं, तो इसी उद्देश्य रखा गया था कि ज्यादा लोग एक दूसरों को 1-to-1 इंटरेक्शन करें और चीजों को रिजॉल्व करें, बट आगे आने वाला समय डिसाइड हो पाएगा कि हम लोग कैसे किस मोड पे करेंगे इस काम को। थैंक यू। एनी मोर क्वेश्चंस? एनी मोर क्वेश्चंस? तो अगर क्वेश्चंस नहीं है जितेंद्र जी, तो अपनी टीम की तरफ से मैं आपके प्रशासन को धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपने इतने कम समय में हम लोग को मौका दिया अपनी बात को रखने का, और साथ में ये भी उम्मीद करूंगा कि ज्यादा ज्यादा पार्टिसिपेशन हो सके हर लेवल पे, आपके आसपास में अगर कोई ग्रासरूट लेवल इनोवेटर्स हों तो उनको भी किसी प्रकार से मैसेज जाए कि वो पार्टिसिपेट करें जी, और नाउ फ्लोर इज योर्स, आप जैसा डायरेक्शन देंगे फिर ऐसा मूव करते हैं यहाँ पे। संतोष सर, एक और छोटी जानकारी लेनी थी आपसे। जी, जो ग्रास रूट इनोवेटर्स हैं उनके लिए स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट मोर स्पेसिफिकली, सीड मनी का कोई प्रोविजन है क्या, और अगर है तो वो कितना है और किस तरीके से मिलेगा? क्या है डॉक्टर धनंजय जी, पॉलिसी बहुत, अनफॉर्चुनेटली इंडिया में और मध्य प्रदेश में तो कुछ ज्यादा ही प्रॉब्लम है, ये फैक्ट है, हम सब जानते हैं, और शायद इसीलिए आपका क्वेश्चन है। कोई भी पॉलिसी यहाँ बहुत लिबरल नहीं है, दिस इज माय पर्सनल रिस्पांस, कोई भी पॉलिसी पर्सनल नहीं, यहाँ का ग्रास रूट लेवल क्या, इवन पढ़े लिखे स्टार्टअप परेशान है, जो आपका पहला क्वेश्चन था, तो एक बहुत गहन चिंतन की आवश्यकता है, तो इसीलिए कार्यक्रम बनाया गया है, और मैं स्वीकार करता हूँ कि पॉलिसी बहुत कुछ है, धरातल लेवल पे कुछ भी नहीं है, मैं बोलता तो अपने को बहुत ही ऐसा मैकेनिज्म का विकास करना होगा, निर्माण करना होगा, जिसमें ज्यादा से ज्यादा लोग इजी सिस्टम में लाभ ले सकें और हमारा मध्य प्रदेश विकसित हो सके। ओके, नाउ आई वुड लाइक टू हैंड ओवर टू डॉक्टर कामिनी भसीन। Sir, I would like to extend my vote of thanks to our keynote speaker, Dr. Santosh Kumar Vishwakarma, for gracing this wonderful work, briefing this wonderful work, and sharing with us the findings and opinions of this unique initiative today. Thanks a lot, sir. Thank you so much. Namaste.